आज मैं ट्राई करने वाली हूँ लेमन कोरिएंडर मैगी। जैसे कि आपको पता है कि हमारी मैगी सीरीज चल रही है एंड आज हमारा डे 14 ऑफ 20 है एंड मैं बहुत सारे लोगों के अच्छे रिव्यू देखने के बाद इसको ट्राई करने आई हूँ। एंड ना मैंने इसको कभी अपने घर में ट्राई करा है ना ही बाहर खाया है, और मैं बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड उस चीज़ को ट्राई करने के लिए, क्योंकि मुझे बहुत मज़ा आता है अलग अलग चीज़ों को ट्राई करने में। और इस रेसिपी में तो धनिया जा रहा है और धनिया तो मेरा फेवरेट है, तो मैं इस रेसिपी को कैसे ट्राई ना करूँ। इस रेसिपी को बनाने का ना सबका ही अपना अपना अलग तरीका होता है। कुछ लोग धनिया बाद में डालते हैं, लेमन बाद में डालते हैं, पर मैंने इसको स्टार्टिंग में डाला है क्योंकि जो धनिया का भुना हुआ फ्लेवर आता है ना, वो ओए होए बहुत टेस्टी होता है। इसका रिव्यू बहुत अच्छा